चलिए बढ़ते हैं आगे और बड़ी खबर आपको भरतपुर से बता दें, जहां मेडिकल टीम ने मृतक बच्चों के परिजनों से मुलाकात की है। मेडिकल टीम ने बच्चों की मौत पर दुख जताया है। दरअसल सिरप पीने से 2 साल के सम्राट की मौत का दावा किया जा रहा है। जयपुर से आई मेडिकल टीम ने सवाल जवाब किए हैं और मेडिकल टीम के सवाल जवाब में परिजनों से ये पूछा गया है कि क्या आपका बच्चा 4 से 5 दिनों से बीमार था, इतने दिन तो जयपुर में भर्ती रहा था और जो बीमारियां थी वो कब से इसके लक्षण नजर आ रहे थे। ये सारे सवाल जवाब परिजनों से किया गया है। जयपुर से आई मेडिकल टीम ने कई सवाल पूछे हैं परिजनों से और मेडिकल की टीम ने मृतक बच्चों के परिजनों से मुलाकात कर तमाम जानकारियां इकट्ठा की है। मौत पर दुख भी जताया है। मेडिकल टीम के सवाल हम आपको दिखा रहे हैं ग्राफिक्स के जरिए और परिजनों ने इस पर क्या जवाब दिया है वो भी हम आपको दिखा रहे हैं। ये तस्वीर उस समय की है जब मेडिकल टीम पहुंची थी परिजनों से बातचीत करने के लिए, उनसे तमाम सवाल पूछने के लिए। दरअसल ये मेडिकल टीम इस पूरे मामले को लेकर जांच पड़ताल कर रही है और जो जानकारियां हैं वो इकट्ठा किया जा रहा है ताकि जांच पड़ताल में आगे सहूलियत मिल पाए। आपको दिखा रहे हैं ये ग्राफिक्स के जरिए कि क्या कुछ सवाल पूछे गए हैं। ललितेश हमारे सहयोगी लाइव जुड़ रहे हैं इस पर जानकारी देने के लिए। ललितेश बताइए, क्या मेडिकल टीमों ने सवाल जवाब किया है, परिजनों की तरफ से क्या जानकारी दी गई है? बिल्कुल शिवानी, देखिए जयपुर से मेडिकल टीम पहुंची थी और गांव मला यानी जो 2 वर्षीय सम्राट है उसके घर पर पहुंची थी। उनके परिजनों से वार्तालाप की गई है और उनसे कहा गया था कि आपका बच्चा शायद पहले से बीमार होगा। तो परिजनों ने स्पष्ट कहा था कि हमारा बच्चा कोई 4-5 दिन से बीमार नहीं था, सिर्फ 1 दिन पहले से बीमार था। और उन्होंने कहा 4-5 दिन से भर्ती रहा होगा। तो उन्होंने कहा जयपुर में भर्ती रहा है। तमाम जो सवाल थे मेडिकल टीम के, उन्होंने इस तरह भी उनसे पूछा किसी देसी वैद्य पर या किसी भोपे पर तो नहीं दिखाया। स्पष्ट रूप से कहा गया है परिजनों की तरफ से। फिर उसके बाद में पूछा गया कि ये सिरप हमारे स्टॉक में तो है नहीं, हमारे डिस्पेंसरी पे तो है नहीं, लेकिन परिजनों ने उनसे कहा कि यह वहीं से दी गई है, वैशाली जो है एएनएम है उनके द्वारा ये सिरप दी गई है और उसके बाद में ये हमारे घर तो बन नहीं रही है। मेडिकल टीम ने फिर सिरप मांगी। जब सिरप मेडिकल टीम को परिजनों के द्वारा दी गई तो वो यही कहते रहे कि ये सिरप हमारी नहीं है, लेकिन परिजन यही दावा करते रहे कि ये जो सिरप है ये जो उप स्वास्थ्य केंद्र है मला है, वहां पर जो एएनएम है वैशाली उनके द्वारा दी गई है। इसको लेकर के जो टीम है उन्होंने उनसे कहा है कि आपके बच्चे की मौत हुई है, हम आपके साथ खड़े हुए हैं, भगवान से प्रार्थना करते हैं कि उनकी आत्मा को शांति दे। और उसके बाद में जो टीम है वहां से चली जाती है। जी बिल्कुल, आपको यहाँ पर मैं रोकना चाहूंगी ललितेश, लौटूंगी आपके पास दोबारा। उससे पहले एक बार जरा सुनाते हैं कि मेडिकल टीम जब परिजनों से बातचीत करने पहुंची थी तो क्या कुछ सवाल जवाब हुए थे। हम सिर्फ खाते क्योंकि हम हर बार लेके आते थे डिस्पेंसरी से खाते थे ना, तो वहीं से लेकर आए थे। वो सिरप का शीशी का बताइए भैया। मैं बच्चा मुझे दिया दही दवाई जब जाते नहीं बच्चा के आराम में नहीं वो तो रहे पर बीमारी पहले इसके पहले 5-6 दिन पहले तो नहीं 1-2 दिन हुआ था इसका खान दी थी। तो अपन ने किसी देसी को भी दिखाया क्या? नहीं किसी पापा को दिखाया उधर ना हम सिर्फ खाते क्योंकि हम हर बार लेके आते थे डिस्पेंसरी से खाते थे ना, तो वहीं से लेकर आए थे। वो सिरप का शीशी का बताइए भैया। मैं बच्चा मुझे दिया दही दवाई जब जाते नहीं बच्चा के आराम में नहीं वो तो रहे पर बीमारी पहले इसके पहले 5-6 दिन पहले तो नहीं 1-2 दिन हुआ था इसका खान दी थी। तो अपन ने किसी देसी को भी दिखाया क्या? नहीं को दिखाया उधर तो चलिए फिर से चलते, हमारे सहयोगी ललितेश लगातार बने हुए हैं। ललितेश, देखिए सवाल जवाब तो हो रहे हैं लेकिन इस पूरे मामले के सामने आने के बाद हर किसी के जहन में यही सवाल है कि ये दवाई बैन होने के बावजूद कैसे मेडिकल स्टोर में उपलब्ध थी और लोगों तक ये दवाई कैसे पहुंच रही थी। अभी जो जांच पड़ताल हुई है और जब तक इस पूरे मामले को लेकर खुलासे हुए हैं, क्या और नई जानकारियां सामने निकल कर आई हैं? बिल्कुल, देखिए बात की जाए कप सिरप की तो कप सिरप भरतपुर में 28 सितंबर को ही बैन कर दी गई थी। डॉक्टर गौरव कपूर हैं जो सीएमएचओ, तमाम जो मामले सामने आए थे, खुद जो डॉक्टर हैं ताराचंद योगी जो कलसाड़ा के प्रभारी हैं, उन्होंने जब एक बच्चा बीमार हुआ था तो उनके परिजनों को भरोसा दिलाया था और उसके बाद में उन्होंने कप सिरप पी थी तो उनकी भी तबीयत खराब हुई थी। उसके बाद से ये बैन है। लेकिन कहीं न कहीं ये देखना होगा मेडिकल टीम है या स्वास्थ्य विभाग है
सरकार भी मानने को तैयार नहीं है कि इस कफ सिरप से किसी की मौत नहीं हुई है। लेकिन जिस तरह से जयपुर से मेडिकल टीम आई और परिजनों ने जो कहा है कि इसी सिरप से मौत हुई है और हमारा बच्चा कोई खास बीमार नहीं था, सिर्फ उसे खांसी थी और जो उप स्वास्थ्य केंद्र मलाई से जो सिरप दी गई उसी से बच्चे की मौत हुई है। हालांकि जो टीम है वो सिरप भी देखी थी उन्होंने, उनसे पूछा गया था कि कितनी सिरप दी गई, तो उन्होंने कहा 3 सिरप दी गई हैं। तो 2 सिरप का उन्होंने कहा कि जेके लोन के जो डॉक्टर हैं उन्होंने 2 सिरप थी वहीं रख ली गई हैं। तो इसको लेकर के जो नई जानकारी यही है कि सरकार भले ही जांच कराने की बात कह रही है कि दूसरी कमेटी है वो जांच करेगी। अब इंतजार करना होगा कि और क्या कुछ जानकारी सामने आती है। बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी देने के लिए। और यहाँ पर रुक रहे हैं बहुत छोटे से ब्रेक के लिए, आप बने रहे हमारे साथ।